आज मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कि हमारे पास एक फार्म है और उसको हम किस तरीके से मैनेज कर रहे हैं। रिमोटली कैसे मैनेज किया जाता है। अगर आप अब्रॉड में काम करते हैं तो आपका पाकिस्तान में फार्म है या कुछ इस तरह का सेटअप है तो उसको किस तरीके से मैनेज करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो है वो एक छोटा सा सेटअप है और हमने यहाँ पे लोकली जो है वो कैमरे लगाए हुए हैं जिसमें सारी आपको ये एनिमल विजिबल हैं। यहाँ पर देखिए हमारे पास हीफर्स हैं, काउस हैं, बुफल्स हैं और इसका मुझे पूरा स्टेटस पता चलता रहता है कि फार्म पे क्या हो रहा है, फीडिंग किस तरह की है, बाकी मामलात कैसे चल रहे हैं। तो स्टोर का व्यू भी आ रहा है। ये मेरा काफ सेक्शन है। इस पे मेरी खसूसी जो है ना वो समझने की नज़र होती है कि इसमें फीडिंग वगैरह इनकी सफाई वगैरह तो काफ़ी हद तक मुझे जो है ना कैमरों की मदद से ये चीज़ें पता चल जाती हैं। अब ये तो हो गया व्यू विजिबिलिटी का। अब इसके साथ जो है वो मुझे डाटा चाहिए कि मेरे एनिमल जो है वो किस स्टेटस में हैं, क्या हो रहा है वहाँ पे फार्म के अंदर, किस तरीके से मामलात चल रहे हैं, कौन सा जानवर है वो उसकी क्या स्टेटस है। तो मुझे आज जो है ना वो देखने थे कि मैं देख रहा था कि मेरे काफ जो हैं वो किस एज में हैं और मुझे 3 महीने तक या 5 महीने तक मैं सोच रहा था कि जो काफ हैं उनको मैं देखूँ कि जो अलहदा से हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे पास जो है वो काऊ के 5 महीने से नीचे-नीचे के जो बच्चे हैं वो कितने हैं मेरे पास। और ये देखें जी मेरे पास इस वक़्त एक पूरा डाटा आ गया। ये होता है डाटा की पावर। आप जब आप सिस्टम यूज़ करते हैं आपको चीज़ों का पता होता है क्योंकि जब आपके नंबर ऑफ़ एनिमल्स बढ़ जाते हैं या इवन छोटा-सा सेटअप भी होता है 10-15 एनिमल्स का होता है या 100, 150, 200 का होता है, तो फिर आपको ये चीज़ें रिकॉर्ड करने के लिए एक अच्छा सॉफ्टवेयर चाहिए जो चनाब प्रोवाइड करता है और चनाब की मदद से मैं ये सारी चीज़ें कंट्रोल कर सकता हूँ। तो मेरे पास ये सेक्शन जो है 2168 ऑलरेडी इसको मैंने मूव कर दिया हुआ है और ये ऑलमोस्ट 4 माह की हो चुकी है। ये भी हो गई है, इसकी भी विनिंग वगैरह हो गई है, यानी कि ये मिल्क इसका जो है वो इसको छुड़वा दिया गया है। अब मेरे पास जो एनिमल्स हैं नेक्स्ट जो केयर के लिए हैं इनकी डिवर्मिंग मुझे करनी है। अच्छा, अब यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि मेरे कौन से एनिमल की डिवर्मिंग हुई है नहीं हुई। लेट्स अज्यूम कि आई वांट टू सी दिस एनिमल, मुझे ये देखना है कि इसकी मुझे डिवर्मिंग मैंने कब की थी लास्ट टाइम। तो मैं सिंपली यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे जाके मैं ये देख सकते हैं कि जी हेल्थ के ऑप्शन में आता हूँ और इसकी डिवर्मिंग हुई थी ये 23 अगस्त को। तो इसकी 23 अगस्त को डिवर्मिंग हुई थी। अब मैं देखता हूँ कि मेरा दूसरा एनिमल जो है ये 2162, इसकी डिवर्मिंग जो है वो नहीं हुई अभी। तो एक तो मेरे पास 2162 है, 2165 इसकी अभी नहीं करवाते जो 2 महीने के ऊपर है। तो मैं ऐसा करता हूँ कि फ़िल्टर को और जो है ना वो अप्रोप्रिएट बनाता हूँ और यहाँ से लिखता हूँ कि 1.1 से लेकर 3 तक जो एनिमल्स हैं उनको मुझे दिखाए। अप्लाई फ़िल्टर्स। जी, तो इस वक़्त मेरे 7 एनिमल्स हैं, ये 2 महीने का इसकी डिवर्मिंग करवाएँगे। 2037 की डिवर्मिंग करवाते हैं जी, इसकी डिवर्मिंग नहीं हुई अभी आज, इसकी करवाते हैं। फिर इस तरह से इसकी अभी नहीं करवाते। 2163 की करवाते हैं, 3098 की लाज़मी, हाँ, इसकी हुई है 23 अगस्त को, ठीक है, इसको नहीं करवाते अभी। ये देखिए ये रिकॉर्ड की पावर होती है, अदरवाइज़ आपको याद नहीं रहता कि आपने कब किस एनिमल को क्या वैक्सीनेशन क्या डोज़ दी थी, उसका आइडिया नहीं होता आपको। तो जनाब आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करता है, मिल्क का रिकॉर्ड होता है, बाकी सारी चीज़ें होती हैं, मामलात होते हैं। तो अभी जो हमारे जानवर जो हमने सेलेक्ट किए हैं सीएम, अ, अब मैं ये ग्रुप में जाऊँगा, मेरा यहाँ पे ग्रुप है रफ़ी डेयरी फार्म के नाम से। तो यहाँ पे मैं उसको इनको CM1, ठीक है जी, ये हो गया। इसके बाद आ रहा था ये वाला एनिमल, इसकी डिवर्मिंग आई थिंक नहीं हुई हुई। तो दिखाना आपको ये था कि इसकी मदद से आप पूरा ओवरव्यू पता चल जाता है। अब आज की मैं अगर मिल्क रिकॉर्ड देखना चाहूँ तो मुझे फ़ौरन पता चल जाता है कि मेरे मिल्क आज जो है फार्म में जो मिल्क प्रोड्यूस हुआ है ये मॉर्निंग का मिल्क है, कौन सा एनिमल कितना मिल्क उसने ज़्यादा प्रोड्यूस किया है, कितना कम किया है। अब ये CF163 ने इसने 200 ग्राम जो है, सॉरी 200 ग्राम जो है वो कल से कम दिया है मिल्क। बाकी एनिमल्स ये इनका मिल्क बड़ा है। तो मैं फ़ौरन उनसे पूछ सकता हूँ, अपनी जो लेबर्स हैं, अपने जो फार्म मैनेजर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, उनसे पूछ सकता हूँ कि यार ये मिल्क की प्रोडक्शन कम क्यों हुई है, ज़्यादा कोई क्यों हुई है। ये सारी चीज़ें एक फार्म को मैनेज करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आपके पास दोनों चीज़ें होनी चाहिए। आपके पास एक स्ट्रॉन्ग मॉनिटरिंग रिकॉर्ड कीपिंग सिस्टम होना चाहिए, जैसे कि मैं जनाब यूज़ करता हूँ मोबाइल ऐप में, लैपटॉप में, किसी भी जगह पे। वो फ़ौरन उधर डाटा एंटर करते हैं, यहाँ पे मेरे पास पूरा डाटा अवेलेबल होता है। उसके अलावा कैमरे आपके पास होने चाहिए, सिक्योरिटी सिस्टम होना चाहिए। जितना आप टेक्नीक्स को अपने फार्म्स को जो है वो बेहतर बनाएँगे, मॉडर्नाइज़ करेंगे, उतना आपके लिए आसानी पैदा होगी। आज के लिए इतना ही।
मिलते हैं जी इंशाल्लाह बाद में। अल्लाह हाफ़िज़।